औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ अल्लाह पाक के करम फजल के साथ आप लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अल्लाह पाक के करम फजल के साथ ठीक हूँ, हज़ार शुक्राने के साथ फिटफाट हूँ। आप लोगों के साथ एक नई वीडियो लेकर हाज़िर खिदमत हुआ हूँ। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, दोस्तों को वीडियो लाजमी शेयर कर दे ताकि वो भी अल्लाह पाक के इस हसीन जो नेमतों में से एक हसीन नेमत है इसको देखें और इससे खूब अपने दिल को लुभाएं। देखें, ये अल्लाह पाक ने हमें खूबसूरत सा मंज़र अपनी हज़ारा नेमतों में से एक नेमत दी है। और ये देखें माशाल्लाह ज़बरदस्त सा माहौल है। पहाड़ी इलाका, बकरियां जहां पर चर रही हैं और ऐसा सिलसिला है पहाड़ी इलाके का। ये ज़िला चकवाल में पाकिस्तान का एक ज़िला है और बहुत ही खूबसूरत पहाड़ है वहाँ पर। उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो बहुत अच्छी लगेगी। ऐसे खूबसूरत मनाज़र देखने के लिए आप लोगों को इंशाल्लाह मज़ीद वीडियोज़ लाएंगे, इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल को लाजमी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुँच सकें। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।